हेलो फ्रेंड्स, वेलकम टू मैकेनिक तक। देख सकते हैं हमारे पास KTM 200 है। अभी इसका प्रॉब्लम आप लोगों को दिखाता हूँ। देखिए KTM 200 आगे का डिस्पैच जो है, आगे का जो डिश है उधर से चू चू करके आवाज़ आ रहा है। तो इसको हम लोग दिखाते हैं और बताते हैं कि कैसे क्यों आवाज़ आता है इसमें और इसको सॉल्व कैसे किया जाता है। अभी आपको आवाज़ सुनाता हूँ। अभी पता नहीं आपको आवाज़ सुनाई दिया होगा या नहीं दिया होगा। अभी इसका आवाज़ जो आ रहा है, आगे का व्हील के इधर से आ रहा है, चू चू करके आवाज़ आता है। तो हम लोग इसका डिस्पैच खोलते हैं और इसको चेंज करते हैं, फिर देखते हैं कि आवाज़ आ रहा है या नहीं आ रहा है। इसमें इसको खोलने के लिए एक्स्ट्रा लैंप लगता है, जैसे कि देख सकते हैं। अभी देख सकते हैं पूरा फिटिंग करके हो चुका है, डिस्प्ले फिटिंग करके हो चुका है। अभी आगे पीछे करके हम लोग चेक कर लेते हैं कि आवाज़ आ रहा है या नहीं आ रहा है। अभी वैसा तो आगे पीछे करने से तो आवाज़ नहीं आ रहा है। अभी हम लोग राउंड मार के देख लेंगे कि राउंड मार के आवाज़ आ रहा है या नहीं आ रहा है।
अभी हमने अच्छे से राउंड मार के चेक कर लिया, आवाज़ तो वैसा नहीं आ रहा है जो चूचू का आवाज़ पहले आता था, और ब्रेकिंग सिस्टम भी एकदम सही है, ब्रेक भी एकदम सही लग रहा है। तो यानी कि जो प्रॉब्लम था वो डिस्क पैड का ही था, तो डिस्क पैड चेंज करने से वो वैसा प्रॉब्लम जो आता है वो सॉल्व हो जाता है।